तो दोस्तों एक नेताजी अपनी कार पर खड़े आ रहे होते हैं, तभी उनकी कार की पहिया गड्ढे में चली जाती है। तो नेताजी का बैलेंस खो जाता है और वह कीचड़ से फिसलकर खिड़की में घुसकर सो रहे बिल्ला के ऊपर गिरता। तो बिल्ला चिल्ला के उठ जाता है। फिर बिल्ला नेताजी को सामने लाकर एक लात मारता है तो वह घर को फाड़ कर बाहर गिरता है। फिर बिल्ला नेताजी के पीछे आता है और आगे बिल्ला की दुल्हन 2 तसले गुस्से में लिए होती है। फिर वह दोनों तसले को नेताजी को मारती हैं तो नेताजी नीचे बैठ जाते हैं। तो वह दोनों तसले बिल्ला के सिर पर लगते हैं तो बिल्ला बेहोश होकर नीचे गिर जाता है और नेताजी डर कर खड़े होकर भाग जाते। दोस्तों आपके माँ बाप की कसम, लाइक और सब्सक्राइब करें।